ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए बनाई गई है। फेसबुक पर ना लगता हुआ इसे आप धन्यवाद। हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग? आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, आज हम फनी वीडियो लेकर आए हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस, तो वीडियो को शुरू करते हैं छोटा सा इंट्रो देखकर। आजा, तुझे आसमान में ले चलूं, चांद को उसकी औकात दिखानी है। मेरी महबूबा मेरी महबूबा। इतना गुस्सा बाप से ऊंची आवाज में बात करेगा? इसने टच किया उसको, मदरचोद। वहीं रुक साले, में आ रहा हूं। भाग मदरचोद, भाग मदरचोद, भाग मदरचोद।